अस्सलाम वालेकुम। सर्दियों का मौसम है और शदीद सर्दी बढ़ रही है। सर्दियों के मौसम में आम तौर पर नज़ला, ज़ुकाम, खांसी और बलगम बनने के मसाइल हमारे सामने आते हैं। आज बलगम के हवाले से मैं आपको अपनी एक होम्योपैथिक मेडिसिन सिंगल रेमेडी के तौर पर बताने जा रही हूँ कि वो अफराद, ख़ास तौर पर बच्चे और बूढ़े, नौजवानों को भी आप ये दवा इस्तेमाल कर सकते हैं अगर इनके सीने में बलगम बहुत ज़्यादा खरखराती है, लेकिन जितनी खरखराती है उतनी बाहर नहीं आती। तो आजकल के मौसम की बेहतरीन दवा एंटम-टार है। आप इस दवा को 30 पोटेंसी में भी इस्तेमाल कर सकते हैं, आप इस दवा को 200 में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। 30 पोटेंसी में दिन में 3 से 4 मरतबा इस दवा को इस्तेमाल करवाइए और 200 में डेली बेसिस के ऊपर 1 डोज का इस्तेमाल करवाइए। लेकिन अगर ये दवा आपने मुअम्मर अफराद को इस्तेमाल करवानी है जो 60, 65, 70 क्रॉस कर चुके हैं, तो फिर आप उनको हाई पोटेंसी दिन में 3 मरतबा दीजिए। यानी या 200 का इस्तेमाल दिन में 3 मरतबा करवाइए या 1 का इस्तेमाल दिन में 3 मरतबा करवाइए। उनके सांस के रास्ते जो हैं साफ़ हो जाएंगे, सांस लेने में आसानी होगी और उनकी खांसी भी रुक जाएगी। तो बच्चों और बूढ़ों की सर्दी के मौसम में बलगम की शिकायत की सूरत में सिंगल रेमेडी के तौर पर एंटम-टार। जज़ाकल्लाह।